आज जो है दोस्त एक टीवी के बारे में बताएंगे जो कि ये सैमसंग कंपनी का कलर टीवी है। और इसमें प्रॉब्लम क्या आ रहा है ना कि इसमें ऑडियो नहीं दे रहा है, यानी साउंड वाला प्रॉब्लम है। तो साउंड वाला प्रॉब्लम है तो इस जब पहले से ये रिपेयर किया हुआ है, यहाँ पे देख सकते हैं। इस प्रकार से जो है ना से जम्फर मारा हुआ है यहाँ से, इस जगह से ये जम्फर मारा हुआ है डायरेक्ट यहाँ आईसी पे, यानी ऑडियो इसका कट गया हुआ बड़ा वाला आईसी से, इसके वजह से यहाँ पे जम्फर मारा हुआ है। तो ये पूरे डेड हो गया, यानी कहने का मतलब है कि पिक्चर सिर्फ आ रहा है इसमें और साउंड इसमें नहीं आ रहा है। तो इसको आप इजी तरह से किस प्रकार से रिपेयर कर सकते हैं। अगर आपके पास ये वाला आईसी नहीं हो तो आईसी तो नंबर हम अभी देखे नहीं है, और देखे नहीं है तो इसको आपको बनाना किस प्रकार से उसके बारे में हम सीधे बताएंगे अपनी वीडियो में। तो इसको बनाने के लिए आज मॉड्यूल लगाकर हम बनाएंगे इस जगह पे। तो मॉड्यूल को किस प्रकार से लगाना है वो बताएंगे हम अपनी वीडियो में। तो मेरे पास एक मॉड्यूल है दोस्त, जो कि हम अपनी वीडियो में आप लोग को दिखाना चाहेंगे कि कौन सा मॉड्यूल है। तो ये मेरे पास मॉड्यूल है, देख सकते हैं इस प्रकार का ये मॉड्यूल है। और इसी को हम अपने वीडियो में आप लोग को लगा के दिखाएंगे। इस प्रकार का ये मॉड्यूल है और इसका मॉडल नंबर इस प्रकार से बैक साइड से आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो इस प्रकार से है। तो इसी को जो है ना इस जगह पे हम लगाने वाले हैं। तो इसको किस प्रकार से लगाना है वो बताएंगे हम अपनी वीडियो में। तो यहाँ 15-15 वाट का दो स्पीकर इससे आप इजी तरह से बजा सकते हैं। तो इसमें दो हम केबल जोड़ लिए हैं, यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे सप्लाई का है, इस जगह पे आप सप्लाई दे सकते हैं। यानी कहने का मतलब है 8 वोल्ट से 24 वोल्ट यहाँ पे सप्लाई आता है, यानी कि सप्लाई इसमें दे सकते हैं 8 वोल्ट से लेकर 24 वोल्ट तक सप्लाई इसमें दे सकते हैं आप। तो जूम करके हम दिखा दे रहे हैं, यहाँ पे दिखा दे रहे हैं आप लोगों को क्लियर। तो इस प्रकार से देख सकते हैं यहाँ पे 8 वोल्ट डीसी से 24 वोल्ट डीसी इसमें आप दे सकते हैं इजी तरह से। तो इसको जो है इसी जगह पे हम लगाकर अपने वीडियो में आप लोग को दिखाने वाले हैं। तो इसको इजी तरह से किस प्रकार से लगा सकते हैं। तो यहाँ पे दो केबल को हम जोड़ लिए हैं और जोड़ने के बाद अब क्या करेंगे, दो केबल और जोड़ना है। तो इस जगह पे जोड़ेंगे। तो सबसे पहले नंबर इसको हम इस जगह पे चालू करके दिखा रहे हैं। इसका सेटअप आप किस प्रकार से कर सकते हैं। मीटर को इस जगह पे रख दिए। मीटर को रखने के बाद टीवी में हम सप्लाई यहाँ पे देने वाले हैं। और सप्लाई देने के बाद यहाँ पे सप्लाई भी चेक कर लेंगे कि कहाँ पे मेरा सप्लाई यहाँ पे मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है आईसी पे। तो वो चेक कर लेंगे। तो जूम कर दे रहे हैं इस जगह से, थोड़ा भैया नजदीक से करिएगा। यहाँ पे जो है ना इस जगह पे हम देखेंगे सप्लाई, और यहाँ पे मीटर आप लोग के सामने ही रख दे रहे हैं। तो मीटर पे भी हम दिखाने का कोशिश करेंगे, मीटर भी रख दिए हैं। अब टीवी में जो है ना ये मेन प्लग से जो है सप्लाई दे दे रहे हैं। तो सप्लाई हम दे दिए हैं टीवी में, और देने के बाद टीवी मेरा ऑन हो गया है। तो इस जगह पे एक ग्राउंड कर लेंगे यहाँ पे इस प्रकार से। इस प्रकार से इसको यहाँ पे ग्राउंड कर ले रहे हैं, लेकिन किट जो है नीचे चल जा रहा है। तो किसी के घर पे बनाना टीवी बहुत मुश्किल है। तो थोड़ा सा ये नीचे की ओर चल जा रहा है, तो इसको थोड़ा सा ऊपर कर ले रहे हैं इस प्रकार से। और ऊपर करने के बाद इसमें हम सप्लाई देंगे। तो थोड़ा सा ग्राउंड भी चेक कर ले रहे हैं कि ग्राउंड इसका किया हुआ है कि नहीं। तो ग्राउंड इसका किया हुआ है इस जगह पे। तो यहाँ से अब सप्लाई हम चेक करेंगे इस जगह पे, और कौन सा पिन पे जो है ना सप्लाई आ रहा है वो दिखाएंगे। तो यहाँ पे हम सप्लाई चेक कर ले रहे हैं। तो इस जगह पे मीटर पे भी दिखाइए भैया यहाँ पे। तो यहाँ पे जो है ना इस प्रकार से एक ग्राउंड कर लेंगे और एक यहाँ पे चेक करेंगे। तो देख सकते हैं 14 वोल्ट वहाँ पे बता रहा है। मीटर पे दिखाइए भैया, पता चल रहा है मीटर पे। तो 14 वोल्ट यहाँ पे दूसरा नंबर पिन पे जो है ना सप्लाई आ रहा है। तो इसी को जो है ना यहाँ से हम सप्लाई लेंगे। तो अभी हम टीवी को ऑफ कर दे रहे हैं, और ऑफ करने के बाद इसको जो है इस जगह पे सप्लाई हम जोड़ लेंगे। और जोड़ने के बाद देखते हैं कि ये काम करता है कि नहीं करता है, यानी वर्क करता है कि नहीं करता है इस जगह पे, वो देखेंगे इस जगह पे। तो इस प्रकार से यहाँ पे सोल्डिंग कर लेना है इस जगह पे। इसी आईसी पे जो है ना यहीं से हम सप्लाई लेंगे, आईसी के पिन पर से ही हम सप्लाई ले लेंगे इस जगह से। इस प्रकार से सप्लाई दूसरा जगह नहीं जाना है लेने के लिए, इसी जगह से आप इजी तरह से सप्लाई ले सकते हैं। तो यहाँ पे एक जो है ग्राउंड कर लेंगे। तो ग्राउंड आप कहीं से भी ले सकते हैं, यहाँ से भी आप ले सकते हैं इस जगह पे। तो यहाँ पे ग्राउंड है, तो इसी जगह पे हम ग्राउंड दे देंगे। तो ग्राउंड हम दे दिए। देने के बाद इस प्रकार से इसका जो सेटअप है ना ये किट का यहाँ पे कंप्लीट हो गया है। अब इसमें हम जो है ना ऐसे लाइट देखेंगे कि आता है कि नहीं आता है लाइट। तो इस जगह पे हम डब्बा को रख दे रहे हैं और इस किट को यहाँ पे रख दिए हैं। और रखने के बाद अब पावर हम फिर से दोबारा से दे रहे हैं टीवी में, और देखते हैं कि इसमें जो है लाइट आता है कि नहीं। तो देख सकते हैं यहाँ पे जो है इसमें लाइट आ गया दोस्त, इस प्रकार से ये जलना स्टार्ट हो गया। तो जूम करके हम आप लोग को दिखा दे रहे हैं। देख सकते हैं पावर आ गया है इसमें, और इस प्रकार से ये जल रहा है। तो अब क्या करना है उसके बारे में बताएंगे। तो यहाँ पे जो है ना इस प्रकार से इसमें सप्लाई आ गया है, लेकिन इसमें क्या दिक्कत है वो बताएंगे। तो इसका जो है ना एक प्रॉब्लम और है जो कि हम अपनी वीडियो में आप लोग को दिखाने वाले हैं। और अब जो है दोस्त इस जगह पे क्या करेंगे, स्पीकर का केबल यहाँ पे कनेक्शन कर लेंगे। तो इसके साथ में यहाँ पे स्पीकर का केबल कनेक्शन करने के लिए यहाँ पे आउटपुट दिया हुआ रहता है इस जगह पे।
तो इस जगह पे आप लोग को हम दिखा रहे हैं कि आउटपुट किस जगह पे है। तो देख सकते हैं यहाँ पे जो है ना, यहाँ पे जो ये वाला है आर प्लस, ये आउटपुट है स्पीकर के लिए, और एल प्लस यानी कि 2 आउटपुट इससे आप ले सकते हैं। और यहाँ पे जो है ना, ये ऑडियो के लिए है, यहाँ पे लिखा हुआ है ऐसे, बीच में जैसे कॉमन है जनरल जिसको बोला जाता है, और राइट और एल है यानी कि लेफ्ट और राइट है। तो इसमें हम कनेक्शन कर ले रहे हैं, उसके बाद आप लोग को दिखा रहे हैं कि इसका कनेक्शन हम किस प्रकार से किए हैं, तो दिखाएंगे हम अपनी वीडियो में। और अब जो है इस जगह पे हम स्पीकर का केवल यहाँ पे सोल्डिंग कर ले रहे हैं। और फिलहाल के लिए जो है ना, अभी हम एक स्पीकर को यहाँ पे सोल्ड करेंगे इस जगह पे। इस प्रकार से एक स्पीकर को यहाँ पे सोल्ड कर लिए हैं, और सोल्ड करने के बाद दूसरा स्पीकर का भी कनेक्शन करेंगे। उससे पहले हमको यहाँ पे ऑडियो का कनेक्शन करना होगा। तो ऑडियो के लिए 3 केबल ले लेंगे, और 3 केबल का कनेक्शन यहाँ पे कर लेंगे। देखिए तो पता चल रहा है ना भैया। तो यहाँ पे 3 केबल हम इस प्रकार से ले ले रहे हैं, थोड़ा ज़्यादा बड़ा नहीं लेना है, इतना ही लेना है। और यहाँ पे इसे कट लगा लेंगे। कट लगाने के बाद ऑडियो का कनेक्शन हम इस जगह पे कर ले रहे हैं। उसके बाद आप लोग को भी इस जगह पे दिखा रहे हैं कि ऑडियो का कनेक्शन किस प्रकार से करना है, वो दिखाएंगे। तो इस जगह पे ऑडियो का कनेक्शन कर लेना है ये साइड में, यहाँ पे इस प्रकार से। तो इस जगह पे जो है ऑडियो का कनेक्शन इस प्रकार से जो है वो कंप्लीट होने वाला है, हुआ नहीं है। तो इस जगह पे इस प्रकार से इसका कनेक्शन करने के बाद हम नज़दीक से भी दिखाएंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं 3 केबल हम जो है ऑडियो के लिए यहाँ पे ले लिए हैं इस प्रकार से। तो ये 3 केबल जो है ना ऑडियो के लिए है, और इसका कनेक्शन तो हो गया। तो अब हम ऑडियो चेक कर ले रहे हैं कि इसमें ऑडियो आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो ऑडियो चेक करने के लिए यहाँ पे ये केबल को हम इस प्रकार से छील लेंगे, और छीलने के बाद हम देखेंगे इसमें फेंक कर ऑडियो देता है कि नहीं देता है। तो यहाँ से हम लाइट दे रहे हैं, तो लाइट दे दिए हैं। देने के बाद इस प्रकार से देख सकते हैं ऑडियो जो है इस प्रकार से दे रहा है मेरा। आप लोग को हम साउंड सुना दे रहे हैं। ये माइक है, माइक को हम यहाँ स्पीकर के पास रख दे रहे हैं, दिखा दीजिए भैया स्पीकर के पास, और यहाँ से हम फेंक रहे हैं। तो इसका हम सेटअप पूरा आज हम अपने वीडियो में आप लोग को बताने वाले हैं। इसका सेटअप आप किस प्रकार से कर सकते हैं। तो माइक को अभी हम साइड में कर ले रहे हैं, और टीवी को ऑफ कर दे रहे हैं। तो ऑफ कर दिए। ऑफ करने के बाद अब जो है इसका सेटअप यहाँ पे कर लेना है। तो सेटअप करने के लिए अब क्या करना होगा, यहाँ पे ये तो कनेक्शन यहाँ पे कंप्लीट हो गया। बाकी एक स्पीकर और बच गया है, ये साइड वाला, ये साइड वाला जो स्पीकर है ना, ये बचा हुआ है। इसका भी हमको कनेक्शन करना होगा इस जगह पे। तो इसका भी हम कनेक्शन करके अपनी वीडियो में आप लोग को इस जगह पे दिखाने वाले हैं कि इसका कनेक्शन आप इजी तरह से किस प्रकार से कर सकते हैं, वो दिखाएंगे हम अपनी वीडियो में। दिख से ही दिखाइएगा। तो यहाँ पे जो है ना एक स्पीकर का कनेक्शन हम इस प्रकार से कर लिए हैं। तो दूसरा स्पीकर जो है ना इस जगह पे हमको ज्वाइंट करना है, यानी कि इस जगह पे सोल्डिंग करना है। तो सोल्डिंग करने से पहले क्या करेंगे, इस केबल को थोड़ा छील लेना है इस प्रकार से। तो इस प्रकार से इसको छील लिए, और छीलने के बाद पेस्ट में लगाना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो सोल्डिंग आपका क्लियर नहीं होगा। तो पेस्ट में इसे लगा लिए, और पेस्ट में लगाने के बाद अब इस जगह पे हम सोल्डिंग करेंगे। तो सोल्डिंग करने के लिए आयरन का ही यूज़ लेना होगा। तो यहाँ पे जो है ना स्पीकर का सोल्डिंग हम कर लेंगे इस जगह पे। इस प्रकार से जो है ना दोनों स्पीकर का जो कनेक्शन था वो यहाँ पे कंप्लीट हो गया। और कंप्लीट होने के बाद इसका जो सेटअप है यहाँ पे इस प्रकार से यहाँ पे कर देना है इस जगह पे।
लेकिन इसको किस प्रकार से करना है उसके बारे में भी बताएंगे, लेकिन कुछ काम और है बाकी जो कि हम अपनी वीडियो में इस जगह पे दिखाने वाले हैं। बड़का पेज कसवा दीजिए अभी। तो इसको खोल लेना है, इस जैक को यहाँ से आप खोलेंगे इस प्रकार से, इस प्रकार से इसको खोल देना है। और खोलने के बाद अब क्या करना है उसके बारे में भी बताएंगे। तो यहाँ पे जो है इसका सेटअप करने के लिए थोड़ा सा इसे हमको यहाँ से खोलना होगा। खोल कर इसको नीचे से कर ले रहा है इस प्रकार से, और यहाँ पे इसका सेटअप कर देंगे जिस प्रकार से पहले लगा हुआ था। लगा दिए, लगाने के बाद इसको इस जगह पे अभी हम रख दे रहे हैं फिलहाल के लिए। और इसका जो सेटअप है ना इसको इस जगह पे हम कर देंगे। तो यहाँ पे आप लोग को नज़दीक से भी दिखा देंगे। उससे पहले हमको क्या करना होगा, डबल टेप की मदद से इसको एक जगह साट देना है। तो इस प्रकार का डबल टेप है, तो इससे जो है ना इस किट को जो है यहाँ पे साट देंगे इसी जगह पे इस प्रकार से, और इसको इस प्रकार से यहाँ पे रख देना है इस जगह पे। तो इस प्रकार से जो है इसका सेटअप यहाँ पे कंप्लीट होने वाला है, लेकिन हुआ नहीं है। तो इस जगह पे इसको रख दिए हैं। रखने के बाद इसका सेटअप देख सकते हैं इस प्रकार से इसी बॉक्स में यहीं पे कंप्लीट होगा। और इसके बाद अब क्या करेंगे, इसको जो है इसके साथ में हमको कनेक्शन करना होगा। यहाँ पे ए भी इनपुट जो है ना इसके साथ में हमको कनेक्शन करना होगा। तो ऊपर में जो ये वाला रेड कलर का नज़र आ रहा है, रेड और वाइट, ये ऑडियो के लिए है और ये सिर्फ वीडियो के लिए है। तो हमको ऑडियो वाला में कनेक्शन करना है। तो ऑडियो में आप इजी तरह से किस प्रकार से कनेक्शन कर सकते हैं उसके बारे में हम अपनी वीडियो में आप लोग को इस जगह पे दिखाने वाले हैं कि इसका कनेक्शन इजी तरह से आप किस प्रकार से कर सकते हैं। तो इसको हमको चेक करना होगा यहाँ पे ग्राउंड। ग्राउंड चेक करने के लिए मीटर को बीप साउंड में यानी बजर मोड में रख लेना है। इस प्रकार से बीप का साउंड सुनाई पड़ेगा और इसके बाद जो है इसको हम ग्राउंड चेक कर लेंगे इस जगह पे। तो इस जगह पे हम ग्राउंड चेक कर ले रहे हैं इस प्रकार से। तो ये वाला जो पिन है ना यहाँ पे, ये वाला पिन ये ग्राउंड है। बाकी ये जो है यहाँ पे ये ऑडियो के लिए है। ये दोनों जो है सो ऑडियो के लिए है। ये वाला ग्राउंड है, ये वाला पिन तो दिखा दे रहे हैं आप लोग को। यहाँ पे ये वाला पिन जो है सो ग्राउंड है और ये दोनों ऑडियो के लिए है। तो हमको क्या करना होगा, ग्राउंड में इसको हमको कनेक्शन कर लेना है इस जगह पे। तो कनेक्शन हम कर ले रहे हैं, उसके बाद आप लोग को भी इस जगह पे दिखा रहे हैं। तो इस जगह पे हम सोल्डिंग कर लेंगे। तो सोल्डिंग करने के लिए फिर से दोबारा से वही काम करना है। तो इस जगह पे हम सोल्डिंग करेंगे। तो सोल्डिंग करने के लिए पेस्ट का यूज लेंगे, और थोड़ा सा पेस्ट भी जो है ना डैमेज हो गया इस जगह पे, यानी ख़राब होने वाला है, हुआ नहीं है। तो इस जगह पे हम सोल्डिंग कर लेंगे इस प्रकार से। दिखाइए अभी थोड़ा कष्ट करके। तो इसी जगह पे इसको सोल्डिंग कर देना है और उल्टा सोल्डिंग नहीं करना है। ग्राउंड जो है ग्राउंड के साथ ही सोल्डिंग करना है, और ऑडियो वाला जो है उसको ऑडियो वाला के साथ ही सोल्डिंग करना है। तो यहाँ ग्राउंड के साथ हम कर लिए। बाकी ये दो कलर में जो केबल आपको दिख रहा है येलो और ग्रीन कलर में, ये जो है सो ऑडियो के लिए है। तो ऑडियो आप इजी तरह से किस प्रकार से चेक कर सकते हैं उसको भी हम अपने वीडियो में आप लोग को बताने वाला है। तो यहाँ पे जो मीटर रखा हुआ है ना यहाँ पे, तो इसको यहाँ पे एक को इसमें डाल दीजिए, और डालने के बाद यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं इस प्रकार से। तो इसमें बीप देगा, तो देख सकते हैं इसमें अगर हम यहाँ पे सटा रहे हैं तो यहाँ पे बीप आ रहा है। तो कहने का मतलब यह हुआ कि ये वाला पिन जो है ना ये ऑडियो के लिए है। तो एक कोई सा भी वायर जो है इसके साथ में आप अटैच कर सकते हैं। तो इसको हम अटैच कर ले रहे हैं, और अटैच करने के बाद आप लोग को दिखाएंगे। तो इस प्रकार से इसको छील लेना है, और छीलने के बाद इसको भी जो है इस जगह पे अटैच कर लेंगे। तो इस जगह पे हम अटैच कर ले रहे हैं, उसके बाद दिखा रहे हैं कि इसका सेटअप किस प्रकार से कंप्लीट किए हैं वो दिखाएंगे। तो यहाँ पे हम चेक किए अभी, तो इसमें इसको सोल्ड कर लेना है इस जगह पे। इस प्रकार से, हाँ इस प्रकार से इसको सोल्ड कर लिए। तो एक केबल को यहाँ पे सोल्ड कर लिए, बाकी एक केबल और बच गया ये ऑडियो के लिए। तो इसको भी हमको सोल्ड करना है, लेकिन अब फिर से दोबारा से वही प्रोसेस को करना है जो प्रोसेस अभी हम किए थे। फिर से इसको हम डाल के देखेंगे इस पिन में। यहाँ पे अगर ना समझ में आए तो आप इजी तरह से इस प्रकार से डालकर यहाँ से चेक कर सकते हैं। तो ये वाला पिन आ रहा है, तो कहने का मतलब ये वाला पिन में हम इसको सोल्ड कर देंगे ये वाला। और अगर मान लिया कि गलती से अगर दूसरा में सोल्ड हो जाता है तब दिक्कत तो नहीं होगा। दिक्कत यही होगा कि ऑडियो आपका देगा नहीं, तो दिक्कत हो जाएगा यही कि ऑडियो नहीं देगा, तो प्रॉब्लम तो हो जाएगा। तो इस जगह पे इसको हम सोल्ड कर ले रहे हैं, और सोल्ड करने के बाद आप लोग को क्लियर यहाँ पे दिखाएंगे। तो इस जगह पे इसको हम सोल्ड कर लिए। सोल्ड करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पे कनेक्शन जो था ना इसका कंप्लीट हो गया है इस प्रकार से। एक हो गया ग्राउंड, दो हो गया ऑडियो के लिए, और इस प्रकार से यहाँ पे इस किट को यहाँ पे चिपका देना है यानी साट देना है।
साटने के बाद इस केबल को बैक साइड से कर देना है इस प्रकार से। और करने के बाद अब क्या करना है, जिस प्रकार से ये बैठा हुआ था ना, कसा हुआ था, उसी प्रकार से इसको यहाँ पे कस देंगे। ऑडियो इस जगह पे हम सुना रहे हैं कि ऑडियो दे रहा है कि नहीं दे रहा है। तो यहाँ पे देख सकते हैं, इसको हाथ रखेंगे इस जगह पे, ये साइड में स्पीकर जो है ऐसे घरघरा रहा है, ये वाला में रखेंगे तो ये साइड में घरघराएगा, यानी कि लेफ्ट और राइट दोनों साइड में जो है स्पीकर घरघराएगा दोस्त। तो इस प्रकार से इसका जो सेटअप था ना यहाँ पे कंप्लीट हो गया। यहाँ पे देख सकते हैं ऑडियो किट को हम लगा दिए हैं इस प्रकार से। यहाँ पे लाइट जल रहा है, यहाँ पे कनेक्शन कर लिए, और कनेक्शन करने के बाद इसका सप्लाई इस बोर्ड से हम दे दिए हैं। और थोड़ा सा दिक्कत क्या होता है ना कि साउंड भी मेरा माइक में उतना अच्छा रिकॉर्ड नहीं हो पाता। तो यहाँ पे आप क्लियर देख सकते हैं, जूम करके आप लोग को दिखा दे रहे हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं इस प्रकार से इसका कनेक्शन जो था वो कंप्लीट हो गया। तो अब फाइनली से हम कस ले रहे हैं, उसके बाद आप लोग को दिखा रहे हैं कि साउंड कैसा दे रहा है, किस प्रकार का साउंड दे रहा है, वो दिखाएंगे हम अपनी वीडियो में। और इस जगह पे देख सकते हैं दोस्त, इस प्रकार से इसका जो कनेक्शन था वो कंप्लीट हो गया यहाँ पे। और थोड़ा सा हम साउंड सुना दे रहे हैं आप लोग को कि साउंड कैसा दे रहा है यहाँ पे। तो इसको हम मेन बोर्ड से यहाँ से सप्लाई दे रहे हैं। तो सप्लाई दे दिए हैं, और सप्लाई देने के बाद देखेंगे कि साउंड का क्वालिटी कैसा है। तो थोड़ा सा डीटीएच चालू हो रहा है, उसके बाद यहाँ पे साउंड का क्वालिटी देगा। तो आप लोग को सुना रहे हैं इस जगह पे थोड़ा सा साउंड जो है ना कम है, और कोड भी जो है ना इस प्रकार से देख सकते हैं। साउंड जो है, साउंड का क्वालिटी इस प्रकार से मिलेगा यहाँ पे। और अब जो है दोस्त, इस जगह पे हम टीवी को कस दिए हैं, और साउंड थोड़ा हम सुना देते हैं कि साउंड इस जगह पे दे रहा है कि नहीं दे रहा है। तो देख सकते हैं अभी जो है ना यहाँ फोटो सिर्फ दे रहा है, और साउंड देखिए यहाँ पे म्यूट कर दिए थे। साउंड का क्वालिटी बहुत अच्छा है। तो ज़्यादा हम साउंड तो नहीं सुनाएंगे दोस्त, उससे कॉपीराइट आ जाता है, मेरे वीडियो में कॉपीराइट आ जाता है। तो देख सकते हैं साउंड का क्वालिटी बढ़िया है ना, यानी घरघराहट नहीं है। तो इस प्रकार से आप भी सेट कर सकते हैं, इसी तरह से बहुत अच्छा साउंड का क्वालिटी है। और इस जगह पे इस वीडियो को जो है ना से समाप्त करते हैं, और नेक्स्ट वीडियो जो है से जल्दी अपलोड कर